तो जैसा कि आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो में देखा होगा कि मैं बच्चे लेके चल दिया था अपने गौरव भाई आया था। गौरव भाई वहाँ पहुँच के मैं इनके घर में बुला लेता हूँ, इनको बाहर एंड चल देता हूँ इनके कॉलोनी के अंदर। कॉलोनी के अंदर जाने के बाद सबसे प्यारी चीज़ मुझे दिख जाती है। देखिए कितना प्यारा सा सन कन्योर दिखता है। आप लोग को ये पसंद है कि नहीं, मेरी कॉलोनी में होना चाहिए कि नहीं, आप लोग जरूर बताइएगा। तो सन कन्योर को छोड़ के हम लोग जिस काम के लिए आए थे उस काम में लग जाते हैं। इनको चिड़िया दे देते हैं और यहाँ से कुछ चिड़िया लेते हैं। आप लोग उसको गेस करते रहिए, मैं दिखाऊंगा नहीं कौन सी चिड़िया ली हूँ, घर चल के आपको दिखाऊंगा कौन सी चिड़िया ली हूँ। हल्की सी झलक आप लोग को दिखा देता हूँ, आप लोग गेस करते रहिएगा। तो कॉलोनी के अंदर पहुंच के हम लोग जल्दी से लगा देते हैं केज जो गौरव भाई ने हम लोग को गिफ्ट के तौर पे दिया। देखिए लगने के बाद कैसे लग रहा है। इसके अंदर मटकी भी लगाएंगे, तो मटकी लगाने के बाद देखिए कुछ ऐसा लग रहा है। आप लोग जरूर बताइएगा क्या रहेगा इसके अंदर। तो सारा काम मैंने कंप्लीट कर दिया, आप लोग के सामने रहा। देखिए कितनी प्यारी सी चिड़िया मैंने लेके आई, कॉकटेल लेके आई, वाला पेयर हटा दिया जो ब्रीड नहीं करा था, इन लोग को लेके आया है। आप लोग जरूर बताइएगा कैसा लग रहा है।